Good morning, students. Welcome back to the class 11, subject business study, chapter number 1, nature and the purpose of business. As we have earlier completed our topic, objectives of business, in that we have seen our topic as social, economical, and human or individual. In today's video, we will see the role of profit in business, and then we will continue further. Profit maximization should not be a sole objective of a business. Then we will see the main topic related to business risk. In this, we will carry forward three main points. One is nature, another is cause, and last point is how to deal with risk. This concept will be continued, and then chapter will be over. And then in WhatsApp group or sources which will be provided by the school, we will provide you the notes on it. So we will continue further with the topic role of profit in business. Let's begin with the first topic, role of profit in business. As you know that I have already mentioned that no business can survive without profit. This profit is very important factor for every business. So we will see in detail one by one. Profit is a main motive of earning of every economic activity. As business is an economic institution, it must it must aim sufficient profit to cover its cost and to provide for a growth. Here it has been written it must aim. It is not aim, it is an aim. So every organization has to take care of sufficient profit to cover its cost and provide the growth for an organization. As I already mentioned, profit is a bloodline which is helpful for the business to grow and expand. प्रॉफिट एक ऐसा सोर्स है ना जिससे ऑर्गेनाइजेशन ग्रोथ भी क्रिएट करती है और साथ साथ में एक्सपेंशन भी ग्रोथ करती है. प्रॉफिट की वजह से ही बिजनेस आगे बढ़ता है. सो प्रॉफिट में क्या क्या ज़रूरी है, प्रॉफिट होने की वजह से आप क्या क्या एक्सपेक्टेशन कर सकते हो या क्या क्या आगे आप स्टेप ले सकते हो. द फर्स्ट स्टेप इज सर्वाइवल. बिकॉज ऑफ बिजनेस अर्निंग ह्यूज प्रॉफिट, because business earning huge profit, they can survive in the market. That's why the first point is that survival. The basic objective of any organization is to ensure that the continuation to survive and exist in the future. Survival in long run is possible only when organization is able to come with adequate profits. Here it has been cam, it has been mistake by came. It is not came, it's come. Adequate profit. Here, if your organization needs to survive in the market, then every organization has to have a certain profit or adequate profit so that they can survive for long run. If they don't have a profit, then they cannot survive, and the long term run can be stopped because of not having profits. Second point is expansion and growth. Because of profit, you can expand your business, you can grow yearly, monthly. It depends upon the growth also. Even business earning wants to expand its business. Every business enterprise wants to expand its business. Expansion needs a sufficient amount of capital. Profit act as a source of finance to meet expansion requirement of a business. कोई भी बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है. तो वो पैसा आता कहाँ से? बिकॉज ऑफ प्रॉफिट. अगर आप प्रॉफिट अर्न करते हो तो आपके पास उतना सोर्स अवेलेबल हो जाता है जिससे आप बिजनेस को एक्सपांड कर सकते हो. पॉइंट नंबर 3 इज मेजर ऑफ एफिशिएंसी. The efficiency and the prosperity of a business is measured through the profit it's earned. Higher profit indicates the efficiency work of business. Efficiency means आप optimum utilization of resources करते हो. Means आपका जो raw material है उसको waste नहीं होने देते हो और maximum utilization करते हो, जिससे एक प्रॉफिट अर्निंग बिजनेस का एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है कि वो ऑर्गेनाइजेशन वेस्ट नहीं करती. दे अर्न ह्यूज प्रॉफिट्स because of utilization of resources. Point number 4 is reward of risk bearing.
आप जितना ज़्यादा रिस्क लेते हो उतना ज़्यादा प्रॉफिट बनने के चांसेस बन जाते हैं. Here it has mentioned an entrepreneur assumes a lot of risk while carrying out business activity. Profit is considered as a reward of bearing their risk. If there is no profit in business activity, no one like to assume risk for running business. कोई भी बिजनेस अगर प्रॉफिट अर्न नहीं कर रहा है तो वो रिस्क नहीं लेगा, लेकिन प्रॉफिट अर्न करने के लिए आपको मैक्सिमम टाइम रिस्क लेना ज़रूरी है. जितना ज़्यादा रिस्क होगा उतना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न होगा. पॉइंट नंबर 5 इज बेटर रेपुटेशन एंड गुडविल. आप जितना ज़्यादा प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन होगे उतना ज़्यादा आपकी मार्केट में डिमांड होगी, और जितना ज़्यादा मार्केट में डिमांड होगी उतने लोग आपके पास आएंगे, उतने टैलेंटेड वर्कर्स आपके पास आएंगे, उतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपके पास आएगा. आप लोन ईजिली क्रिएट कर सकते हो और लोन मिलने में भी आसानी होगी. इसलिए कहते हैं कि प्रॉफिट अर्निंग बिजनेस होना ज़रूरी है. A profit-making company enjoys better goodwill in the market as compared to loss-making company. A company with better goodwill is able to attract and retain talent workforce. Talent workforce means employee. A good employee can be taken care of because of your reputation and goodwill. It becomes easy for such a firm to raise loans and obtain credits. लोन लेना आसान हो जाता है या लोन देना आसान हो जाता है, क्रेडिट मिलना आसान हो जाता है बिकॉज ऑफ प्रॉफिट्स. आपका बिजनेस जितना ज़्यादा प्रॉफिट शो करेगा उतना ज़्यादा आपको लोन्स मिलने की या क्रेडिट मिलने के चांसेस बन जाते हैं. दिस इज द रोल ऑफ प्रॉफिट. वी हैव सीन 5 पॉइंट्स ओवर हियर. इन नेक्स्ट टॉपिक वी विल सी profit maximization should not be sole objective. सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट बनाना ही आपका मेन ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए. You should take care about of society and social welfare also. Here, in spite of indispensable role of profit in business, it can be a sole objective of business. Profit maximization is an essential or the lead objective, but not the sole objective due to the following reasons. आप प्रॉफिट बनाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉफिट बनाना एक अच्छी बात है. प्रॉफिट जितना ज़्यादा आप बनाओगे उतना ज़्यादा आपका बिजनेस सर्वाइव करेगा. लेकिन प्रॉफिट के अलावा भी बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं जिसके ऊपर आपको ध्यान देना पड़ता है. वी हैव 3 पॉइंट्स ओवर हियर. लेट्स सी वन बाय वन. 1. करप्ट प्रैक्टिस. करप्ट प्रैक्टिस क्या होता है? बिजनेस में एंगेज्ड इन माल प्रैक्टिसेस और अनफेयर मीन्स ऑफ होर्डिंग, ब्लैक मार्केटिंग, एडल्ट्रेशन एक्सेट्रा इन ऑर्डर टू अचीव द एम ऑफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन. बहुत बार होता है कि फूड ग्रेन्स का अगर हम एग्जांपल लेते हैं, इन फूड ग्रेन्स व्हाट हैपेंस, wheat, I'll take an example of wheat. Some place in India, nearby some place where there is a shortage of wheat, the persons who are engaged in the business of wheat, what they do, they will hold up that wheat so that the price of that wheat can rise up. Once the price is rise up, he sold out them product in the market and earns a huge profit. So this kind of adulteration or this kind of black market should be stopped so that everyone gets proper fooding, proper product so that they can consume. So for making profit, you should not be corrupted. As a businessman, I should think about social welfare also. I should not use unfair practices so that the people will suffer. बिजनेस में आपको सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं रखना है. क्यों? क्योंकि अगर आप प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन रखते हो तो करप्शन आगे बढ़ेगा. अगर आप करप्शन की बात करते हो तो करप्शन में आप प्राइसेस हाई चार्ज करोगे, और जितना ज़्यादा प्राइसेस हाई चार्ज करोगे उतना ज़्यादा सोशल वेलफेयर को आप इफेक्ट करने वाले हो. तो ब्लैक मार्केटिंग नहीं करनी चाहिए, एडल्ट्रेशन नहीं करना चाहिए, या फिर होर्डिंग्स नहीं करनी चाहिए. ये सारे प्रोसेस आप प्रॉफिट अर्निंग के लिए भी करते हो, तो ये प्रॉफिट अर्निंग के लिए आप ये सब चीज़ ना करें. ब्लैक मार्केट में जब एडल्ट्रेशन की जब हम लोग बात करते हैं तो एडल्ट्रेशन मीन्स यू रिड्यूस द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट एंड सेल इट इन द मार्केट. क्वालिटी प्रोडक्ट को आप लेस क्वालिटी कर देते हो, प्राइस बढ़ा देते हो और बेचते हो, तो इससे करप्शन प्रैक्टिसेस को एनहांसमेंट मिलता है. पॉइंट नंबर 2 इज लीड्स टू एक्सप्लॉयटेशन. A business tries to earn more and more profit by exploring workers, by paying less, and low quality goods may be provided to consumer to increase profits. ये बहुत ज़्यादा हो सकता है
अगर कोई कंपनी को बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए तो वो वर्कर्स को ज़्यादा काम करवा के उनको सैलरी कम देती है और प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है उसको गिरा के मार्केट में बेचने से उनको प्रॉफिट मिल सकता है। तो यहाँ पे लीड्स टू एक्सप्लॉयटेशन में एकदम क्लियर है कि कोई भी कंपनी अपने वर्कर्स को लेस पे नहीं करना चाहिए। इक्वली देयर शुड बी अ मिनिमम सैलरी should be paid to the employees so that they can earn fair and square and they work very hard. Once once they do that, the quality of product should be maintained. There should not be low quality. लो क्वालिटी से कस्टमर अट्रैक्ट तो हो जाता है लेकिन वो एक बार दो बार यूज करेगा, थर्ड टाइम वो बंद कर देगा आपका प्रोडक्ट यूज करना। क्योंकि प्रॉफिट अर्निंग भी एक प्रोसेस है मानते हैं, लेकिन प्रॉफिट अर्निंग में आप अपनी क्वालिटीज को गिरा के अपना मार्केट खराब कर देते हो, तो ये नहीं होना चाहिए। Long-term investment. Too much emphasis on profit may lead to ignorance of social responsibility. It is in a long-term interest of business to pursue social responsibilities along with earning profits. अगर आप सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन को कॉन्सेंट्रेट करते हो और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को इग्नोर करते हो तो आपका बिजनेस जो है ना वो लॉन्ग टर्म के लिए फिर आगे नहीं बढ़ेगा। यू शुड बी थिंकिंग अबाउट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट एंड प्रिफर अ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अर्न प्रॉफिट ऑल्सो। अगर आप ये चीज़ करोगे ना तो आपकी बिजनेस सालों साल आगे ग्रोथ करते ही जाएगा। तो इसीलिए आपको कहा जाता है कि यू शुड not ignore social responsibilities towards society. You should take care of society, then society will encourage or society will get benefits from your charities or donations or help, so they can recognize your product and purchase your product so that that product will give you profit more and more. Next topic is related to business risk. This is the last topic. This is the last topic of business risk. In this, we will see the concept, what kind of risk business are having. The first topic is the term business risk refers to the possibility of inadequate profits or even losses due to uncertainty or unexpected event. बिजनेस रिस्क ऐसा रिस्क है ना जिसमें आप प्रॉफिट अर्न भी कर सकते हो या फिर लॉसेस भी अर्न कर सकते हो। अगर लॉसेस अर्न हो रहे हैं तो अनसर्टेनिटी हो सकती है या फिर इवेंट्स ऐसे हो जाते हैं जिससे आप लॉसेस क्रिएट कर सकते हो। एग्जाम्पल ह्यूमन मेड, अगर हम लोग बात करते हैं ह्यूमन मेड लॉसेस की, जब बात करते हैं तो आप अगर क्रेडिट देते हो किसी को तो सामने वाला पैसा नहीं पे कर पा रहा है, या आपके गुड्स चल जाते हैं या चोरी हो जाते हैं या गुड्स आपके मार्केट में डिमांड ही नहीं है उसकी, इसलिए भी आप लॉसेस अर्न कर सकते हो। और नेचुरल कैमिटीज की जब हम लोग बात करते हैं तो फ्लड आ जाना, सुनामी आ जाना, ये सारे रिस्क भी हैं। तो ऐसे सारे रिस्क में आप प्रॉफिट अर्न नहीं कर पाते और बिजनेस रिस्क के अंदर आप बहुत ज़्यादा लॉसेस अर्न करते हो। There always exists the possibility of danger of incurring losses in the process of carrying of business activities. आप बिजनेस करते हो ना, तो बिजनेस करने में तो सबसे पहली चीज़ आप यही करते हो कि आप रिस्क लेते हो, और रिस्क लेने में एक प्रोसेस ऐसा है कि जिसमें आप लॉसेस भी अर्न कर सकते हो, लेकिन अगर लॉस अर्न नहीं किया तो आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी अर्न करोगे। फॉर एग्जाम्पल, डिमांड ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट में डिक्लाइन ड्यू टू चेंज इन पैशन, टेस्ट और प्रेफरेंस और कंज्यूमर और ड्यू टू इंक्रीज कॉम्पिटिशन फ्रॉम अदर प्रोडक्ट। इस एग्जाम्पल पे मैं आपको एग्जाम्पल और दे सकता हूँ, जैसे डिमांड ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट में डिक्लाइन, मतलब फैशनेबल ड्रेस था, वो फैशनेबल ड्रेस अब नेक्स्ट ईयर नहीं चलने वाला। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कुछ नई वैरायटी आती है, न्यू वेरिएंट आता है और कस्टमर का टेस्ट एंड प्रेफरेंस हर रेगुलर इंटरवल में चेंज होते रहता है। और कंपटीशन की जब बात करते हैं तो कंपटीशन जो है वो कंपनी से कंपनी को भी वेरी करता है। जैसे कोलगेट एंड पेप्सोडेंट आर द क्लोजेस्ट राइवल्स who ultimately change their strategies of selling every month or every 3 months, 4 months. According to the situation, they sell out their products. यहाँ पर ऐसा है कि जब डिमांड बढ़ती है ना तो उस प्रोडक्ट की डिमांड भी हाई होगी, लेकिन जैसे जैसे डिमांड रिड्यूस होने लगती है, प्रोडक्ट की डिमांड जैसे रिड्यूस होने लगती है वैसे वैसे ही नई नई स्ट्रैटेजी स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर आपको लक्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। लक्स इज द प्रोडक्ट
विच क्रिएट मार्केट बाय एडवर्टाइजमेंट। जितना ज़्यादा वो एडवर्टाइजमेंट करते हैं उतना ज़्यादा लोग उसको एनकरेज भी करते हैं। A businessman tries to control out the risk, but they cannot altogether be avoided. हम लोग एज अ बिजनेसमैन आई कैन रिड्यूस माई रिस्क बट इट कैन नॉट बी अवॉइडेड और इट कैन नॉट बी रिमूव फ्रॉम बिजनेस। रिस्क आप लेते हो लेकिन रिस्क को आप कंट्रोल कर सकते हो, मेजर कर सकते हो, लेकिन आप उसको कंप्लीटली अवॉइड नहीं कर सकते। बिजनेस रिस्क आपके साथ में रहेगा जब तक आपका बिजनेस चल रहा है, तब तक बिजनेस रिस्क आपके साथ में है। So here we are going with the two phase or two type of risk. One is speculative. Speculative risk क्या होता है? जिसमें आप रिस्क लेते हो तो उसके अंदर अगर आपको पॉसिबली लॉसेस मिल गए तो लॉसेस, और अगर प्रॉफिट हुआ तो बहुत ह्यूज प्रॉफिट करोगे। दिस इज रिलेटेड टू ह्यूमन बींग्स। Such risk involves both the possibility of gaining as well as possibility of losses. स्पेक्युलेटिव रिस्क के अंदर आप प्रॉफिट अर्न करोगे तो बहुत अर्न करोगे, और लॉस अर्न किया तो बहुत ज़्यादा लॉस अर्न करोगे। दे अराइज ड्यू टू चेंज इन द मार्केट कंडीशन। अब इससे पहले हमने पढ़ा था नेचुरल कैमिटीज लाइक फ्लक्चुएशन इन डिमांड एंड सप्लाई, चेंज इन प्राइस और फैशन टेस्ट ऑफ कंज्यूमर, फेवरेबल मार्केट कंडीशन लीड्स टू गेन वेयर एज अनफेवरेबल वंस लीड्स टू लॉसेस। अगर आपके साथ में आपका प्रोडक्ट अगर मार्केट में लोग खरीदने को तैयार है तो आप प्रॉफिट अर्न करोगे, लेकिन अगर मार्केट में कोई आपका प्रोडक्ट खरीदने को तैयार नहीं है तो आप लॉसेस अर्न करोगे। तो ये पॉसिबल कब है? पॉसिबल तब है जब डिमांड एंड सप्लाई, फ्लक्चुएशन इन सप्लाई एंड डिमांड। अगर डिमांड है और सप्लाई नहीं है तो भी लॉसेस होंगे। तो डिमांड एंड सप्लाई शुड बी इक्वल, लेकिन मार्केट में सप्लाई है और डिमांड ही नहीं है तो भी आप लॉसेस अर्न करोगे। चेंज इन प्राइस, बार बार प्रोडक्ट के अंदर चेंजेस आ रहे हैं, प्राइसेस में चेंजेस आ रहे हैं तो भी आप लॉसेस अर्न कर सकते हो। फैशन टेस्ट ऑफ कस्टमर, टेस्ट होता है, बार बार फैशन चेंज होते रहता है, नया नया प्रोडक्ट आते रहता है। मोबाइल्स के अंदर वेरिएंट देखते हैं, पहले हम लोग वो कीपैड वाला यूज़ करते थे, आज हम लोग जो मोबाइल यूज़ करते हैं वो पूरा वायरलेस हो चुका है, साथ साथ में टच स्क्रीन हो चुका है। आजकल तो हम लोग स्क्रीन टच से ही बहुत सारी चीज़ें कर लेते हैं। तो चेंज इन टेक्नोलॉजी इज ऑल्सो बीन देयर। जितना ज़्यादा चेंजेस आते जाएंगे उतना ज़्यादा मार्केट के अंदर कस्टमर्स को बेनिफिट होगा, और कस्टमर्स को बेनिफिट होगा उतना ज़्यादा आपको भी बेनिफिट्स हो सकता है। वन इज प्योर रिस्क, सेकेंड पॉइंट इज प्योर रिस्क। अब इस रिस्क में क्या होता है, इसमें अगर आपने लॉस अर्न किया तो पूरा ही लॉस होगा। जैसे चोरी हो जाना, आग लग जाना, कस्टमर्स जो वर्कर्स हैं वो स्ट्राइक पे चले जाते हैं, तो ऐसे सारी वजह से आपको लॉसेस होना शुरू हो जाता है। तो इट इज कंसिडर्ड एज प्योर रिस्क। नेक्स्ट पॉइंट इज रिलेटेड टू nature of business risk. We are having 4 points over here, one by one we will see. The nature of business risk can be understood from its following characteristics or features. The first point is business risk arises due to uncertainty. अब uncertainty हमने पढ़ी है कि नेचुरल कैमिटीज हो जाना, नेचुरल कैमिटीज की वजह से, फ्लड आने की वजह से मार्केट में या बिजनेस में बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो ये नुकसान को हम लोग कैसे हैंडल कर सकते हैं वो भी हम सीखेंगे। तो बिजनेस रिस्क arises due to uncertainty. First uncertainty is lack of knowledge. आपको आपके प्रोडक्ट के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, मार्केट के बारे में नॉलेज नहीं है, उसकी वजह से भी आपको बिजनेस रिस्क बेयर करना पड़ता है। अनसर्टेनिटी मीन्स लैक ऑफ नॉलेज अबाउट व्हाट इज गोइंग टू हैपन इन फ्यूचर। आपको फ्यूचर प्रिडिक्ट करना नहीं आता, उसकी वजह से भी आप बिजनेस रिस्क ले लेते हो या रिस्क ले लेते हो। फ्लक्चुएशन इन डिमांड एंड सप्लाई ऑफ प्रोडक्ट, ये अभी हमने ही पढ़ा था। डिमांड है लेकिन सप्लाई नहीं है, सप्लाई है लेकिन डिमांड नहीं है, तो दोनों इक्वल होना ज़रूरी है। तो फ्लक्चुएशन होने की वजह से भी आपको बिजनेस रिस्क होता है। चेंज इन गवर्नमेंट पॉलिसी, दिस इज द वन इम्पॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि आप जिस गवर्नमेंट या जिस कंट्री में रहते हो वहाँ पे गवर्नमेंट पॉलिसी भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। टैक्स में इंक्रीमेंट, प्राइस में इंक्रीमेंट, टैक्स में डिडक्शन, प्राइस में डिडक्शन, तो ये भी होता है। बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे भी हैं जो गवर्नमेंट पॉलिसी से बैन हो जाते हैं, तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम्स होती है। इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट के अंदर चेंजेस आना, उसके वजह से भी आपको प्रॉब्लम्स होती है। तो गवर्नमेंट पॉलिसीज ऑल्सो इन्फ्लुएंस। नेचुरल कैमिटीज, फ्लड आ जाना, सुनामी आ जाना, रेन बहुत ज़्यादा हो जाना, अनाज खराब होना, ये सब नेचुरल कैमिटीज है जिसको हम रोक नहीं सकते। इम्प्रूवमेंट इन टेक्नोलॉजी, जैसे मोबाइल का मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था, जिसमें पहले हम लोग कीपैड यूज़ करते थे, कॉर्डलेस यूज़ करते थे, फिर कॉर्डलेस से फिर धीरे धीरे टेक्नोलॉजी बंद हुई,
टेक्नोलॉजी बंद होने के कारण स्क्रीन टच आया, स्क्रीन टच अब फुल स्क्रीन हो चुका है। अब कैमरे की जब हम लोग बात करते हैं तो पहले मोबाइल के अंदर 2 मेगापिक्सल वाज टू मच, नाउ 108 MB means megapixel has been very high, the technology has been upgraded। तो इसके वजह से भी रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है बिजनेस में। आर ऑल improvement in technology etc are all uncertain, which creates risk for business, are are they as the outcome is not known in advance। ऐसे रिस्क होते हैं जिसमें हम लोग फ्यूचर को प्रिडिक्ट नहीं कर पाते या उसका रिजल्ट हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर पाते। पॉइंट नंबर 2, रिस्क इज एन एसेंशियल पार्ट ऑफ एवरी बिजनेस। अगर आप रिस्क नहीं लोगे ना तो आप प्रॉफिट कभी अर्न नहीं कर सकते। तो रिस्क आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले ही पॉइंट में मैंने कहा था कि रिस्क को आप अवॉइड नहीं कर सकते, रिस्क को आप कंप्लीटली रिमूव नहीं कर सकते, वो आपके बिजनेस के साथ में चलते ही रहेगा। द पॉइंट इज ओवर हियर, every business involves some degree of risk. No businessman can totally escape from the risk, although the amount of risk may vary from business to business. Business risk can be minimized but cannot be eliminated. आप बिजनेस रिस्क को मिनिमाइज कर सकते हो लेकिन उसको एलिमिनेट नहीं कर सकते, क्योंकि हर बिजनेस के अंदर रिस्क भी डिपेंड करता है। ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन मेक्स ह्यूज रिस्क, whereas small industries can make smaller amount of risk। वो भी वेरी करता है बिजनेस टू बिजनेस। पॉइंट नंबर 3, डिग्री ऑफ रिस्क डिपेंड्स अपॉन द नेचर एंड द साइज ऑफ बिजनेस। अभी मैंने कहा वही चीज वापस रिपीट हुई। द नेचर एंड द साइज ऑफ बिजनेस डिटरमाइंस द डिग्री ऑफ रिस्क इन द बिजनेस। ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन टेक्स ह्यूज रिस्क एंड स्मॉलर बिजनेस इंडस्ट्रीज कैन टेक स्मॉलर रिस्क। For example, an entrepreneur deals in fashionable items at the higher degree of risk as compared to business involves in necessary goods, as fashion keeps on changing and does not last long. Similarly, a large-scale business has a higher risk as compared to small-scale business। अगर मैं एक फैशनेबल डिजाइनेबल प्रोडक्ट का बिजनेस करता हूँ, कपड़ों का बिजनेस करता हूँ, गारमेंट्स का, सो वो प्रोडक्ट जो है उसके ऊपर मैं रिस्क बहुत ज़्यादा हाई लेता हूँ, और जितना ज़्यादा हाई रिस्क लेता हूँ उतना ज़्यादा प्रॉफिट मुझे मिलता है, क्योंकि मैं उसके अंदर जो प्रोडक्शन करता हूँ वो लिमिटेड रखता हूँ। अगर लिमिटेड प्रोडक्ट इसलिए मैं बनाता हूँ क्योंकि फैशन में हमेशा चेंजेस आते रहते हैं। एवरी मंथ, एवरी 15 डेज, एवरी 2 मंथ्स, एवरी 3 मंथ्स, हर मंथ के बाद में कुछ ना कुछ नया चेंज आता है। तो ये फैशन जो है ना वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होता। तो इसीलिए यहाँ पर क्या है कि जितने बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है वो उतना ज़्यादा रिस्क ले सकती है, और जितनी छोटी ऑर्गेनाइजेशन होगी वो उतना कम रिस्क लेगी। पॉइंट नंबर 4, प्रॉफिट इज अ रिवॉर्ड ऑफ रिस्क टेकिंग। जितना ज़्यादा बड़ा रिस्क लोगे उतना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करने के चांसेस बन जाते हैं। नो रिस्क नो गेन। तो यहाँ पे आपको रिस्क लेना ज़रूरी है, और रिस्क लोगे तो ही प्रॉफिट आप बना पाओगे। इज एन इम्पॉर्टेंट नो रिस्क नो गेन इज एन इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ which applied by all type of business. Greater the risk, greater the chances of profit earning, and profiles the use and profit that used to the business enterprise assume risk under the expectations of high profit। जो बड़े बड़े लोग होते हैं, जो टॉप लेवल मैनेजमेंट पे जो बैठते हैं, वो लोग डिसाइड करते हैं कि जितना ज़्यादा रिस्क वो लेंगे उतना ज़्यादा उनको प्रॉफिट अर्न करने के चांसेस मिल सकते हैं। तो 4 points we have seen, as we have seen the first point over here, as business risk is uncertain due to uncertainty. A business risk arises due to uncertainty. Then second point we have seen risk is essential part of every business. Then third, degree of risk depends upon the nature size of business. And then fourth point we have seen profit is the reward of risk taking. So these 4 points are very important. Now next point is causes of business risk। अब बिजनेस रिस्क के बेनिफिट्स या बिजनेस रिस्क के कॉजेज क्या क्या हो सकते हैं। तो पहला कॉज है नेचुरल कॉजेज, जो नेचुरली होते हैं, जिसके ह्यूमन बीइंग के अंडर नहीं है, ह्यूमन बीइंग उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। नेचुरल कैलेमिटीज लाइक फ्लड, अर्थक्वेक, lightning, heavy rains, famine, etc. that creates a huge losses which results in heavy losses like life, property, income, etc. सेकेंड पॉइंट इज ह्यूमन कॉज, मतलब ऐसा कॉज है जिसके अंदर हम लोग बराबर काम नहीं कर पाते, जिससे हमारी वजह से नुकसान होता है। जैसे ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, आपके पास रिसोर्सेज है लेकिन आप ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स नहीं कर रहे हो, इनएफिशिएंसी की वजह से नुकसान होना।
स्ट्राइक करना, स्ट्राइक करने की वजह से भी कंपनी को नुकसान होता है। कंपनी को नुकसान होगा तो ह्यूमन बीइंग को भी नुकसान होगा। ह्यूमन कॉजेज इंक्लूड चांस ऑफ लॉस ड्यू टू ह्यूमन रिसोर्सेज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। देयर मे बी केयरलेसनेस, दिस पॉइंट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। केयरलेसनेस, बहुत बार ऐसा होता है कि काम करने वाले जो होते हैं वो केयरलेस होते हैं, और केयरलेस होने की वजह से कंपनी को नुकसान होता है। मिसअंडरस्टैंडिंग, दो डिपार्टमेंट्स के बीच में बराबर कम्युनिकेशन नहीं होना, उसके वजह से भी नुकसान होता है। डिसऑनेस्टी, ऑनेस्टी क्रिएट नहीं होती, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम। इल इन ill intentions on the part of human behavior or stoppage of work due to strike. Right, true. Rights, and then management inefficiency, etc. ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज नहीं करना, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम होना। स्ट्राइक होने की वजह से प्रॉब्लम होना, झगड़े होने की वजह से प्रॉब्लम होना, ये सारे प्रॉब्लम जो ह्यूमन क्रिएट करते हैं उससे बिजनेस को नुकसान होता है। तो ये भी एक बिजनेस रिस्क है। पॉइंट नंबर 3, इकोनॉमिक कॉस्ट। इकोनॉमिक कॉस्ट में हमने स्टार्टिंग में पढ़ा, दिस इंक्लूड चांस ऑफ लॉसेस ड्यू टू चेंज इन मार्केट कंडीशन, फ्लक्चुएशन इन डिमांड एंड सप्लाई। हमने ये अभी पढ़ा था, मैंने कहा था कि डिमांड अगर बढ़ गई और सप्लाई नहीं है तो भी नुकसान, अगर सप्लाई ज़्यादा है डिमांड नहीं है तो भी नुकसान। प्राइस फ्लक्चुएशन, प्राइस अप एंड डाउन होते रहना, टेक्नोलॉजी चेंजेस, अप एंड डाउन होना, ये सारी चीज़ें आपको इकोनॉमिक कॉस्ट की तरफ ले जाती हैं। उसके बाद में यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है, इट ऑल्सो इंक्लूड्स फाइनेंशियल प्रॉब्लम लाइक राइजिंग इन इंटरेस्ट रेट ऑफ बोरोइंग्स, लिविंग ऑफ हाई टैक्स एक्सेट्रा। बहुत बार ऐसा होता है कि आप जब लोन्स लेते हो तो लोन्स के अंदर इंटरेस्ट जो 7% होता है वो अब 12% हो गया है, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है। इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो उससे भी आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। अदर कॉजेज में होता है फ्लक्चुएशन ऑफ एक्सचेंज रेट, फिर बाद में गवर्नमेंट पॉलिसीज के अंदर चेंजेस आना, ये सब अदर कॉजेज में है। There are also a number of other factors which causes business risk. A business may suffer losses due to change in government policy, fluctuation in exchange rate, or mechanical failure such as the bursting of boiler. कुछ प्रोडक्ट के अंदर या टेक्नोलॉजी की वजह से भी नुकसान हो जाना, तो ये सारे लॉसेस भी हैं जो कॉज करते हैं आपके बिजनेस को या इम्पैक्ट करते हो बिजनेस रिस्क के लिए। इसको सॉल्व कैसे किया जाए, हाउ टू डील विद द रिस्क। अब रिस्क को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। रिस्क इज एन इनहेरिटेंट पार्ट ऑफ बिजनेस एंड नो बिजनेस एंटरप्राइज कैन escape from it. However, the enterprise can deal with the risk situation for the following way. First point is avoiding too risky transaction. ज़्यादा रिस्क ना ले, लिमिटेड ले, लेकिन अच्छा रिस्क लेके प्रॉफिट अर्न कर ले। ज़्यादा रिस्क लेने से भी फायदा नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास 50 लाख रुपीज़ है तो आप पूरा 50 लाख रुपीज़ रिस्क में नहीं डाल सकते। यू कैन टेक अ रिस्क ऑफ 10 लाख रुपीज़, आप 10 लाख का रिस्क लो और उससे आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। जितना ज़्यादा बड़ा अमाउंट ऑफ रिस्क होगा ना उतना ज़्यादा आपको सफ़र करना पड़ सकता है। यूज प्रिवेंटिव मेजर्स लाइक फायर फायरिंग डिवाइसेस टू रिड्यूस रिस्क ऑफ फायर। बहुत बार ऐसा होता है कि कंपनी के अंदर आग लग जाती है, तो आग लगने के लिए आपके पास वैसे सारे डिवाइसेस होने चाहिए जिससे आप वो सारी फायर को कंट्रोल कर सकते हो। आग लग गई तो आग को रोकने के लिए आपके पास फायर एक्सटिंग्विशर होना जरूरी है। वो एक्सटिंग्विशर डिवाइस आपके पास अगर होगा तो आप फायर को रोक सकते हो। यूजिंग प्रिवेंटिव मेजर्स का मीनिंग यहाँ पर एक एग्जाम्पल के साथ मैंने दिया है। टेकिंग इंश्योरेंस पॉलिसी टू ट्रांसफर रिस्क टू इंश्योरेंस कंपनी। बहुत ज़्यादा आपके पास अगर वेयर हाउस में स्टोरेज है तो उस स्टोरेज का आप इंश्योरेंस लो। अगर नुकसान हुआ भी या आग भी लग गई तो आग लगने से आप वो रिस्क को बेयर कर सकते हो। मेक प्रोविजंस इन द करंट अर्निंग्स, फॉर एग्जांपल प्रोविजन फॉर बैड एंड डाउटफुल डेब्ट्स। आप प्रोविजंस बनाओ, आपके पास जो प्रॉफिट है ना उसको सर्टनली डिवाइड करके रखो कि अगर रिस्क हुआ तो उसको कैसे हैंडल करेंगे। पॉइंट नंबर 5, शेयर रिस्क विद द अदर एंटरप्राइज। आप दूसरी कंपनीज के साथ में अपना शेयर भी एडजस्ट कर सकते हो या आप कोलैबोरेट कर सकते हो। कोलैबोरेट करने के साथ में आप दोनों मिलके बिजनेस को हैंडल कर सकते हो। Today we have completed our chapter. That's it for today. Thank you.